नमस्कार दोस्तों, रेलवे आईक्यू यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हावड़ा कालका एक्सप्रेस जो कालका मेल के नाम से भी प्रसिद्ध है, रेलवे मंत्रालय ने अब इसका नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस कर दिया है। केंद्र सरकार ने इस ट्रेन का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस की याद में बदला है। कालका मेल, जिसका नाम अब नेताजी एक्सप्रेस हो गया है, देश की सबसे पुरानी ट्रेनों में से एक है। इस ट्रेन को सबसे पहले ब्रिटिश राज में कलकत्ता को सीधा दिल्ली से जोड़ने के लिए चलाया गया था। उस समय देश की राजधानी कलकत्ता ही थी। उसके बाद इसको दिल्ली से कालका तक विस्तार कर दिया गया। जब यह ट्रेन चली तब इसका नाम ईस्ट इंडियन रेलवे मेल रखा गया। यह ट्रेन अंग्रेजी हुकूमत की महत्वपूर्ण ट्रेनों में से एक थी, लेकिन भारत की आज़ादी के बाद से इसको कालका मेल के नाम से जाना जाने लगा। 90 के दशक में रेलवे ने ट्रेनों की नंबरिंग की, तब कालका मेल का ट्रेन नंबर बदलकर हावड़ा से 12311 और कालका से 12312 हो गया। कालका मेल कालका शिमला रेल लाइन को जोड़ने वाली एक प्रमुख ट्रेन है। अब भारत सरकार ने इसका नाम बदलकर नेताजी एक्सप्रेस कर दिया है। नेताजी एक्सप्रेस हावड़ा से चलकर कालका पहुंचती है। कालका रेलवे स्टेशन हिमाचल की राजधानी शिमला को नैरोगेज से सीधा जोड़ती है। कालका शिमला रेलवे लाइन वर्ल्ड हेरिटेज रेलवे लाइन है। कालका मेल 24 डिब्बे वाली ट्रेन है। इस ट्रेन के 4 रैक्स हैं। इस ट्रेन को सुपरफास्ट की कैटेगरी में रखा गया है। दोस्तों, इस ट्रेन की अधिकतम रफ्तार 115 किलोमीटर प्रति घंटे की है। यह ट्रेन हावड़ा से लेकर कालका तक टोटल 1713 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यह ट्रेन हफ्ते में 7 दिन चलती है। यह ट्रेन हावड़ा से चलकर नई दिल्ली होते हुए कालका तक पहुंचती है। यह गाड़ी शिमला पहुंचने के लिए बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। दोस्तों, अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर जरूर करें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन दबाना ना भूलें। हम आपके लिए ऐसे ही रेलवे से जुड़ी तमाम जानकारियाँ लाते रहते हैं। हम मिलते हैं ऐसे ही एक अगली वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। अब आप हमें ट्विटर और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं।